तो आज मैं पूरे दिन खाने वाला हूँ सिर्फ चॉकलेट से बनी चीजों को। तो सबसे पहले मैं आ जाता हूँ अपने फेवरेट चोको पाई खाने के लिए, और इसको खाने के बाद भाई मजा ही आ जाता है। फिर मैं लेता हूँ अपनी फेवरेट डेयरी मिल्क, जो कि आप सबने बहुत खाई होगी, और इसको खाने के बाद गाइस मेरा गुस्सा एक ही बार में शांत हो जाता है। नहीं। और फिर मैं लेता हूँ एक चॉकलेट से बना हुआ केक, और इसको खाने के बाद गाइस मुझे इतना मजा नहीं आता है। अरे कहना क्या चाहते हो? लगता है आज मेरे दांतों में कीड़े पड़ ही जाएंगे। बात तो सही है। और अब मैं आ जाता हूँ चॉकलेट फ्लेवर आइसक्रीम खाने, और इसको खाने के साथ मेरा हो जाता है चैलेंज खत्म। और मिलते हैं हम आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में।